Today we'll talk about the sole of the foot. Now this is one of the complicated topic from the lower limb, but today we'll talk about the conceptual components of this topic. ठीक है, इस टॉपिक को कंसेप्चुअली कैसे याद रखना है और what are the important things in relation to the exam. ठीक है, so जो सबसे important question आपको इस टॉपिक से मिलता है, draw the label diagram of cutaneous supply of the skin. So this is the first that we'll discuss. Second, you will have the modification of the deep fascia, and that is the aponeurosis. And this aponeurosis is known as plantar aponeurosis. Then we'll see the muscles which are important and neurovascular bundle. And last is its clinical and applied anatomy. So we'll read this topic under the following headings. Now whenever we are talking about the cutaneous supply of the sole, now this is your sole. Now this sole is divided by with the help of a inverted Y. ठीक है, now this inverted Y divide this whole area of the sole into the three part. Now ये आपको बनाना कैसे, कि ये आप जब भी देखोगे तो पहले हम इस digits को divide करेंगे. So there are 1, 2, 3, 4, 5 digits. ठीक है, so we'll divide them into the 3.5. So this is the medial 3.5 and lateral 1.5 fingers, toes. Sorry. So when you will see the skin in the sole, first you have to divide here, and then we'll draw the area which separates the whole part of the sole from the heel. So this is your heel, clear? So heel के ऊपर की जो skin है उसको आप remaining area से अलग करोगे, and now you have to join these two lines. Now this will actually demarcate the area of the cutaneous supply. So ये जो medial side बना, this is supplied by the medial plantar nerve. It is supplied by medial plantar nerve, and the lateral area is supplied by lateral plantar nerve. Another thing is that this remaining part over the heel is supplied by medial calcaneal branch, of tibial nerve. ठीक है, देखिए एक छोटा सा कंसेप्ट यहां आपको याद रखना है कि बेसिकली ये तीनों किसकी ब्रांच है, टीबियल नर्व की. सो मेजर सप्लाई ऑफ योर सोल, स्किन ऑफ द सोल कम्स फ्रॉम द टीबियल नर्व. टीबियल नर्व की ये दोनों ब्रांच है, मीडियल लैटरल प्लांटर नर्व, और ये भी टीबियल नर्व की ब्रांच है, बट दीज आर द टू टर्मिनल ब्रांचेस एंड दिस इज द डायरेक्ट ब्रांच ऑफ टीबियल नर्व. नाउ अपार्ट फ्रॉम दैट, ये जो मीडियल साइड है, ठीक है, यहां पे एक और नर्व का कंट्रीब्यूशन है और लैटरल साइड भी एक नर्व का कंट्रीब्यूशन है. आपको पता है कि मीडियली हमारे पास एक नर्व होती है ग्रेट सेफेनस वेन के अलोंग रन करती है, उसका नाम होता है सेफेनस नर्व. तो इधर देयर इज ए स्मॉल कंट्रीब्यूशन ऑफ सेफेनस नर्व, और मीडियली किसका कंट्रीब्यूशन है, सेफेनस नर्व का. लैटरली वी हैव द वेन, and that vein is known as short saphenous or small saphenous, और small saphenous के साथ जो nerve run करती है, that is sural nerve. ठीक है, so sural nerve का contribution किधर होता है, lateral side पे. sural nerve किसके साथ run करती है, short saphenous के साथ. medially किसका contribution होता है, saphenous nerve का. saphenous किसके साथ run करती है, great saphenous के साथ. ठीक है, तो आपने basically किया क्या था, इस skin को एक Y form में divide किया. so heel का जो area है वो पहले इस पूरे sole से सेपरेट हो गया, और फिर आपने सोल को भी मीडियल और लैटरल में डिवाइड कर दिया. ठीक है, लैटरली हो गई लैटरल प्लांटर नर्व, मीडियली हो गई मीडियल प्लांटर नर्व, हील पे हो गई डायरेक्ट कैल्केनियल ब्रांच ऑफ टीबियल नर्व. ठीक है, कंट्रीब्यूशन हो गया सेफेनस और सूरल नर्व का. सो इट इज वेरी इजी टू अंडरस्टैंड एंड यू कैन रिमेंबर इट वेरी वेल. ठीक है, नाउ वी विल टॉक अबाउट द नेक्स्ट पॉइंट इज द एपोन्यूरोसिस. नाउ व्हेन यू विल सी द एपोन्यूरोसिस इन द सोल, you will realize that जब भी हम aponeurosis की बात करते हैं, aponeurosis क्या होता है, हमेशा एक tendon है
और ये जो टेंडन है इसको हमने फ्लैट कर दिया है, ठीक है, इट इज ए फ्लैटन टेंडन। तो यहां पे जो आप एपोन्यूरोसिस पढ़ रहे हो दैट इज नोन एज प्लांटर एपोन्यूरोसिस, एंड प्लांटर एपोन्यूरोसिस मॉर्फोलॉजिकली रिप्रेजेंट द टेंडन ऑफ प्लांटेरिस मसल, इट इज ए पार्ट ऑफ प्लांटेरिस मसल, ठीक है। और ये जो एपोन्यूरोसिस है ये किस किस से कनेक्ट है, ये कनेक्ट है हील, हील यानी कैल्केनियम बोन, हील यानी कैल्केनियम बोन से पोस्टीरियरली और आगे ये टोज तक जा रहा है, इट इज गोइंग टिल द टोज, ठीक है। और एपोन्यूरोसिस जो है ये हमेशा हम क्या बोलते हैं दैट एपोन्यूरोसिस आर ऑलवेज मॉडिफिकेशन ऑफ डीप फेशिया, इट इज ए मेनली कॉन्ट्रीब्यूटेड बाय डीप फेशिया, ठीक है। तो जब आप डिसेक्शन करते हो तो यू विल रियलाइज कि सोल की स्किन बहुत थिक है, उस थिक स्किन के नीचे हमें एक और थिक स्ट्रक्चर मिला दैट इज प्लांटर एपोन्यूरोसिस। ये एपोन्यूरोसिस क्या कर रहा है, पहली चीज ये एपोन्यूरोसिस जो भी आपके सोल के अंदर नर्व एंड वेसल्स हैं उनको प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, बिकॉज सोल इज ए वेट बियरिंग एरिया सो इट प्रोटेक्ट द नर्व एंड वेसल्स। सेकेंड, ये जो प्लांटर एपोन्यूरोसिस है ये टोज के ऊपर जाके आपकी डिजिटल नर्व एंड वेसल्स को भी प्रोटेक्ट करता है, डिजिटल नर्व एंड वेसल्स को भी स्पेशल प्रोटेक्शन देता है, ठीक है। साथ ही ये प्लांटर एपोन्यूरोसिस ओवरलाइंग स्किन के साथ अटैच रहता है विद द स्किन लिगामेंट, विद द स्किन लिगामेंट्स, ठीक है। सो जो जिस तरह से आपकी ये पाम की स्किन लेस मूवेबल होती है, इसी तरह से सोल की जो स्किन होती है दैट ऑल्सो बिकम लेस मूवेबल बिकॉज दीज लिगामेंट्स कनेक्ट द डीप फेशिया दैट इज द पाल्मर एपोन्यूरोसिस विद योर स्किन, ठीक है। इसके अलावा इसका एक और फंक्शन है, वो क्या है कि ये जो डीप फेशिया है जिसको हम प्लांटर एपोन्यूरोसिस बोल रहे हैं ये ट्राइंगुलर इन शेप होता है, ठीक है, ट्राइंगुलर इन शेप इसका मेजर कॉम्पोनेंट है, इसका जो सेंट्रल पार्ट है वो ट्राइंगुलर होता है, ठीक है। बेस कहां अटैच है, कैल्केनियम पे, आगे कहां चला गया, टोज पे। तो इसकी जो मीडियल और लैटरल बॉर्डर्स होती हैं, ये जो रिस्पेक्टिव बॉर्डर्स होती हैं, इन बॉर्डर्स से क्या निकलते हैं, एक्सपांशंस निकलते हैं, ठीक है। ये जो एक्सपांशंस हैं ये रिमेनिंग पार्ट ऑफ द सोल को कवर करते हैं, प्लस इससे डीप यानी टुवर्ड्स द इनर पार्ट ऑफ द सोल एक्सपांशंस निकलते हैं जो कहलाते हैं इंटर मस्कुलर सेप्टा। सो ये जो एपोन्यूरोसिस है, इस एपोन्यूरोसिस से क्या बनते हैं, इंटर मस्कुलर सेप्टा इन द सोल, दैट आई विल टेल यू इन द कमिंग पार्ट ऑफ दिस वीडियो। अब इस सोल के अंदर आपको जब भी ये प्लांटर एपोन्यूरोसिस के ऊपर कुछ पूछा जाता है वहां पे इससे रिलेटेड दो क्लिनिकल एनाटॉमी के क्वेश्चन आते हैं। पहला है प्लांटर फेशियाइटिस, फेशियाइटिस, और दूसरा कैल्केनियल स्पर। क्या क्या है, प्लांटर फेशियाइटिस एंड कैल्केनियल स्पर, ये दोनों चीजें क्या होती हैं। देखिए प्लांटर फेशियाइटिस इसके अपेक्स पे होता है, अपेक्स मतलब जहां पे ये कैल्केनियम से अटैच्ड है, हील पे, ठीक है। तो जब आप कैल्केनियम पे प्लांटर एपोन्यूरोसिस का अटैचमेंट देखते हैं उस पॉइंट पे कई बार रिपीटेड ट्रोमा होता है, देयर इज ए रिपीटेड ट्रोमा, और ये जो रिपीटेड लॉन्ग स्टैंडिंग ट्रोमा होता है इसकी वजह से जो आपका सपोज ये दिस इज योर कैल्केनियम, ठीक है, और यहां पे ये आपका क्या है एपोन्यूरोसिस, ठीक है। सो ये जो पॉइंट ऑफ अटैचमेंट है, ठीक है, इस पॉइंट ऑफ अटैचमेंट पे रिपीटेड ट्रॉमा अगर होगा तो पेशेंट को धीरे धीरे यहां पेन होने लगता है, पेशेंट कंप्लेंट करता है पेन की, एंड ही इज हैविंग डिफिकल्टी इन द वेट बियरिंग, ठीक है, उससे उसको चलते टाइम बड़ा पेन होता है, वो कंफर्टेबल नहीं फील करता, ठीक है। ऐसा होता क्या, ये रिपीटेड ट्रॉमा के कॉज क्या है, रिपीटेड ट्रॉमा के कॉज है अनड्यू रनिंग, एक्सेसिव अनड्यू रनिंग, अनड्यू जंपिंग, एक्सेसिव जंपिंग, और वेरी लॉन्ग स्टैंडिंग, ठीक है, जिन प्रोफेशंस में बहुत लंबे टाइम तक खड़ा रहना पड़ता है, या व्हेन द पर्सन इज हैविंग वेरी अनड्यू रनिंग्स,
ठीक है, वेरी एक्सेसिव जंपिंग, उस केस में देयर इज ए प्रॉब्लम विद द अटैचमेंट ऑफ द प्लांटर फेशिया, प्लांटर एपोनिरोसिस विद द कैल्केनियम. ठीक है, अब यहां पे क्या हुआ कि बिकॉज ऑफ द रिपीटेड माइनर ट्रॉमास, जो इसकी पेरिओस्टियम है, ये जो बोन की पेरिओस्टियल लेयर है, ये पेरिओस्टियल लेयर में माइनर इंजरीज हो जाती है ना. देयर इज ए माइनर इंजरी इन टू द मेम्ब्रेन, पेरिओस्टियल मेम्ब्रेन ऑफ दिस बोन. उसकी वजह से क्या होता है कि इस टेंडन, इस एपोन्यूरोसिस के पार्ट के अलोंग बोन फॉर्मेशन होने लगती है. क्या बोन फॉर्मेशन होने लगती है? बोन. ठीक है, तो अगर आप इस पेशेंट का एक्सरे लोगे, व्हेन यू विल टेक द एक्सरे ऑफ दिस पर्सन, तो यहां पे एक्सरे में आपको कैल्केनियम के साथ इस तरीके का एक छोटा प्रोजेक्शन नजर आएगा. ठीक है, दिस प्रोजेक्शन इज नोन एज कैल्केनियल स्पर. दिस प्रोजेक्शन इज नोन एज कैल्केनियल स्पर. तो कई बार आपको रेडियोलॉजिकल पिक्चर दिखाई जाती है एग्जाम में और पूछा जाता है व्हाट इज दिस प्रोजेक्शन इज. दिस इज द कैल्केनियल स्पर. एंड व्हाट इज द कॉज ऑफ कैल्केनियल स्पर? लॉन्ग स्टैंडिंग प्लांटर फेशियाइटिस. उससे क्या हुआ? देयर इज अ रिपीटेड ट्रॉमा. रिपीटेड ट्रॉमा से क्या हुआ? जो ओवरलाइंग मेम्ब्रेन थी वो रप्चर हो जाती है एंड इट इज वन ऑफ द कॉज ऑफ द ऑसिफिकेशन एट द अटैचमेंट ऑफ प्लांटर एपोन्यूरोसिस. सो पेशेंट को यहाँ पे कंटिन्यूसली लॉन्ग स्टैंडिंग पेन होता रहता है. ठीक है, सो दिस इज द कैल्केनियल स्पर और एंड द प्लांटर फेशियाइटिस. ठीक है, नाउ वी विल सी द नेक्स्ट कॉम्पोनेंट, दैट इज द मसल लेयर्स ऑफ योर सोल. Now we'll talk about the muscle layers of soul. Now this part, the muscle layer, is the most difficult thing to remember. So यहाँ पे ये जो मैंने डायग्राम बनाया है, this is the section of the foot. ठीक है, so ये जो आपका foot है, now this is the foot. ठीक है, अगर हम इसका section लें middle side से, so this is your soul. ये जो नीचे है surface है, this is the soul. This is your dorsum. क्लियर, एंड दीज आर द फाइव मेटाटार्सल्स. ठीक है, सो दिस इज योर ग्रेट टो, मेटाटार्सल फॉर ग्रेट टो, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ एंड दिस इज फॉर लिटिल टो. सो दीज आर द फाइव मेटाटार्सल्स फ्रॉम ग्रेट टो टू द लिटिल टो. नाउ व्हाट आर द लेयर्स ऑफ योर मसल लेयर्स इन द सोल. सो जब भी आप लेयर्स की बात करते हो तो देर आर फोर लेयर्स. मसल की फॉर्म में फोर लेयर्स है. ठीक है, सम बुक सेज देयर आर सिक्स लेयर्स. इफ यू आर रीडिंग द सिक्स लेयर्स, देन यू हैव टू रिमेंबर दैट वी आर इंक्लूडिंग द टू न्यूरोवेस्कुलर प्लेन्स आल्सो. ठीक है, न्यूरोवेस्कुलर प्लेन विच आर टू इन नंबर. ठीक है, सो यू हैव द फर्स्ट लेयर, सेकेंड लेयर, थर्ड लेयर एंड फोर्थ लेयर. क्लियर, नाउ फोर्थ लेयर इज द डीपेस्ट वन. ठीक है, यानी अगर हम सोल से डिसेक्शन करते हुए इन बोन्स तक पहुंचेंगे तो जो अंदर लेयर मिलेगी दैट इज द फोर्थ वन, और जो सोल के बिल्कुल एडजेसेंट होगी, ठीक है, दैट इज द फर्स्ट लेयर. सो फर्स्ट लेयर इज द सुपरफिशियल लेयर. ठीक है, एंड द फोर्थ लेयर इज द डीपेस्ट लेयर. नाउ व्हेन यू आर रीडिंग द सिक्स लेयर्स, यू हैव टू रिमेंबर दैट बिटवीन द फर्स्ट एंड सेकेंड we have a neurovascular plane, and between the third and fourth we have a neurovascular plane. So you have one plane between the first and second layer, and you have the one plane between the third and fourth layer. In this way, some book says that there are six layers in the soul. Now what are the muscles and how to remember these muscles and what are the importance of these muscles. So इसको समझने के लिए first we'll see the name of muscles which are present in the soul. So the first layer of the soul is made up of three muscles. पहले layer में तीन muscles होती हैं, और ये तीनों क्या हैं? Short muscles हैं. Short मतलब these are the intrinsic muscles, and these intrinsic muscles connects your कैल्केनियम टू योर टोज. क्लियर, तो ये जो शॉर्ट मसल्स होती हैं ये कैल्केनियम को टोज से कनेक्ट करती हैं, इंट्रेंसिक मसल्स होती हैं. ठीक है, अब व्हाट आर द नेम ऑफ दीज मसल्स? सो यू विल सी
कि सबसे नीचे हमने पहले क्या देखा था, हमने सबसे पहले नीचे सोल का जब आप डिसेक्शन करोगे तो यू आर एबल टू सी द सेंट्रल पार्ट ऑफ योर थिक एपोन्यूरोसिस। तो ये तो मैंने बनाया एपोन्यूरोसिस। व्हाट इज द नेम ऑफ दिस एपोन्यूरोसिस? प्लांटर एपोन्यूरोसिस, ठीक है। तो और ये स्किन से, ओवरलाइंग स्किन से कनेक्ट है, सो दीज आर द स्किन लिगामेंट्स, क्लियर। सो दिस इज द वन थिंग। अब इसके ऊपर, इस मसल के इसके ऊपर सेंटर में आपको एक मसल लेयर मिलता है। नाउ दिस मसल इज जस्ट लाइज डीप टू दिस एपोन्यूरोसिस। एंड व्हाट इज द नेम ऑफ दिस मसल, विच इज द मसल ऑफ द फर्स्ट लेयर प्रेजेंट इन द सेंटर, इज नोन एज फ्लेक्सर डिजिटोरम ब्रेविस। दिस मसल इज फ्लेक्सर डिजिटोरम ब्रेविस, ठीक है। सो जब आप डिसेक्शन कर रहे हो, व्हेन यू आर रिमूविंग द स्किन ऑफ द सोल, यू विल फाइंड द एपोन्यूरोसिस, डीप टू द एपोन्यूरोसिस, द फर्स्ट मसल विच इज प्रेजेंट इन द सेंटर इज फ्लेक्सर डिजिटोरम ब्रेविस। That's why it is said that the center portion of aponeurosis overlaps the flexor digitorum brevis muscle. Now, in the same plane of the flexor digitorum brevis, we'll find the two other short muscles. हमें कितनी short muscles मिलती हैं? दो short muscles मिलती हैं। एक short muscle जो आपके great toe की तरफ जाती है। Now, this short muscle is known as abductor. It is abductor hallucis. It is abductor hallucis. Clear? And एक muscle जो आपके little or you can say the most lateral toe के लिए होती है, and this is known as abductor digiti minimi. So here you will have the muscle is known as abductor. This is abductor digiti minimi. Clear? So in this way you will find that the first layer is having the three muscles. What are the name? Flexor digitorum brevis, abductor digiti minimi and abductor hallucis. Clear? Now we'll see the muscles in the second layer of the sole. So what are the muscles in the second layer? In the second layer you will find the muscles, those are having long tendons of extrinsic muscles and it is having a combination of short muscles of your sole. ठीक है, अब जो long tendons हैं, वो long tendons कहां से आ रहे हैं? Posterior compartment से आ रहे हैं। Posterior compartment of leg के दो long tendons हमें second layer में मिलते हैं। First is known as flexor hallucis longus and second is known as flexor digitorum longus. ठीक है, सो लॉन्ग एक्सटेंसिक टेंडन्स कौन से हैं? फ्लेक्सर हेल्यूसिस लॉन्गस एंड फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस। नाउ ये जो फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस है, इस फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस से शॉर्ट मसल्स अराइज होती हैं, दीज आर नोन एज लम्ब्राइकल्स। दीज आर लम्ब्राइकल्स, क्लियर। सो लम्ब्राइकल्स इज ए वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट मसल, प्लस यू विल हैव ए वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट मसल इज नोन एज एसेसोरियस मसल। This is accessorious muscle is also known as quadratus plantae. इसका नाम दूसरा क्या होता है? Quadratus plantae. Now ये जो quadratus plantae muscle है, इसका आपके पास दो तीन information है जो important है, ठीक है। So पहले तो हम ये देखें कि second layer क्या है। Second layer of the muscle दो set of muscle से बनता है। एक तो वो muscle जो long muscles हैं, एंड ये लॉन्ग मसल्स एक्चुअली अराइज कहां हुई? बैक ऑफ योर लेग में। इनका नाम क्या है? फ्लेक्सर हेल्यूसिस लॉन्गस एंड फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस। प्लस ये जो फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस है, दिस फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस इज इक्वलेंट टू द फ्लेक्सर डिजिटोरम प्रोफंडस मसल ऑफ योर पाम। सो पाम में जब आप फ्लेक्सर डिजिटोरम प्रोफंडस देखते हो, वो किसको अराइज देती है? ओरिजिन देती है लम्ब्राइकल्स को। इसी तरह से आपके सोल के अंदर जो फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस है, इसमें शॉर्ट मसल्स अराइज हो रही हैं, दैट इज द लम्ब्राइकल्स। प्लस यू हैव ए वन मोर मसल दैट इज नोन एज फ्लेक्सर डिजिटोरम एसेसोरियस
or you can have the another name of this muscle is quadratus plantae. So second layer mein aapko ye char naam yaad rakhne hain, do long muscles and दो सेट ऑफ शॉर्ट मसल्स. ठीक है, अब यहां पे इस क्वाड्रेटस प्लैंटी लंब्राइकल्स के बारे में जो इंफॉर्मेशन है जो आपको याद रखनी है उसको मैं आपको समझाऊं. सो द पहली चीज ये है कि जब भी हम सोल को देखते हैं, व्हेन यू विल सी द सोल, इस सोल का जो मीडियल साइड होता है, ठीक है, ये जो मीडियल बॉर्डर है, इस मीडियल बॉर्डर पे यहां से यू हैव द एंट्री पॉइंट एंड दिस पॉइंट इज नोन एज टार्सल टनल. ठीक है, ये जो टनल होती है ये मीडियल मैल्यूलस के पीछे होती है. जितना भी स्ट्रक्चर आपके सोल में आ रहा है वो इसी पॉइंट से आता है. ठीक है, तो जब आप यहां पे देखोगे कि आपका जो टेंडन है, द टेंडन इज कमिंग इनसाइड, दैट इज द टेंडन ऑफ फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस. नाउ दिस टेंडन ऑफ फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस एंटर एंड इट विल डिवाइड इन टू द फोर डिजिट्स, टेंडन फॉर फोर डिजिट्स. क्लियर. अब आप ये देखिए कि ये जो टेंडन है, इस टेंडन का एक्सिस कैसे है, ऑब्लिक है. द टेंडन हैविंग द ऑब्लिक एक्सिस. तो जब भी आपकी टोज मूव करेंगी सो दे विल नॉट गो वर्टिकली डाउन, दे विल गो ऑब्लिकली टुवर्ड्स द मीडियल साइड बिकॉज द पुल एक्सिस इज टुवर्ड्स दिस पॉइंट. ठीक है, तो हमारा पर्पज ये नहीं है, हम ये नहीं चाहते कि हमारी टोज ऐसे मीडियली टेढ़ी होके फ्लेक्स हो. अगर आपका फ्लेक्शन इस तरह से होगा टोज का, सो इट इज ए ऑब्लिक फ्लेक्शन, इट इज नॉट एग्जैक्टली टुवर्ड्स द ग्राउंड. ठीक है, बट वी नीड दिस काइंड ऑफ द मूवमेंट. तो हमें इसका जो ये अलाइनमेंट है इसको करेक्ट करने के लिए यहां पे एक और एडिशनल अटैचमेंट बनाना पड़ता है. नाउ दिस एडिशनल अटैचमेंट इज एक्चुअली ए स्मॉल मसल एंड दिस इज योर फ्लेक्सर डिजिटोरम एसेसोरियस, जो कैल्केनियम बोन से अराइज हो रही है. ये अराइज कहां से हो रही है, कैल्केनियम से. और कैल्केनियम से अराइज होने के बाद इट विल गेट अटैचमेंट ऑन द लैटरल बॉर्डर ऑफ दिस टेंडन ऑफ फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस. सो ये है फ्लेक्सर डिजिटोरम एसेसोरियस और क्वाड्रेटस प्लैंटी. एंड इस मसल का एक्शन क्या हुआ, इस मसल का एक्शन हुआ कि ये जो इस ऑब्लिक एक्शन है इसको नलीफाई करती है एंड विद द पुल ऑफ दिस मसल यू आर एबल टू अचीव दिस type of the action of your toes. ठीक है, so it actually rectify the flexion of your toes by the action of flexor digitorum longus. ठीक है, so flexor digitorum longus का action था जो आपका medially जा रहे थे toe, उसको rectify करके सीधा कर देता है. ठीक है, so whenever you are doing the plantar flexion of the finger, your flexion is towards the ground. Clear? So this is your flexor digitorum accessorius or quadratus plantae. ठीक है, now so these are the long muscles which you will see. So ये जो long muscle है ये enter कहां से हुआ, it enters through the medial side. Clear? Now ये जो tendons होते हैं, these tendons will give rise to the lumbricals. ठीक है, lumbricals कितने होंगे, चार lumbricals होंगे जो respective medial side से arise होते हैं. एंड ये जो लंब्राइकल्स हैं, दे आर अगेन गोइंग इन द डॉर्सल साइड ऑफ योर फुट और वहां पे ये डॉर्सल डिजिटल एक्सपांशन के साथ मर्ज हो जाते हैं. ठीक है, सो दिस इज द व्हाट इज अबाउट द सेकंड लेयर. तो यहां पे जब आप सेकंड लेयर ड्रॉ करोगे तो व्हाट यू आर एबल टू सी इज दैट यू हैव द टेंडन ऑफ, दिस इज द टेंडन ऑफ लॉन्ग टेंडन ऑफ दिस फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस. ठीक है, ये फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस जो है, इस फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस पे लैटरल साइड से क्या अटैच हुआ, यू हैव दिस अटैचमेंट. एंड ये मसल कौन सा है, फ्लेक्सर डिजिटोरम एसेसोरियस और क्वाड्रेटस प्लैंटी. क्लियर, ओके. सो ये जो टेंडन है, ये टेंडन कौन सी मसल का है, दिस इज द टेंडन ऑफ योर फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस. क्लियर, और इस फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस के लैटरल साइड पे कौन सी मसल अटैच होती है, फ्लेक्सर डिजिटोरम एसेसोरियस और क्वाड्रेटस प्लैंटी. नाउ देयर इज ए वन मोर टेंडन व्हिच इज कमिंग फ्रॉम द योर पोस्टीरियर कंपार्टमेंट ऑफ द लेग एंड दैट इज योर फ्लेक्सर हेल्यूसिस लॉन्गस. नाउ ये जो फ्लेक्सर हेल्यूसिस लॉन्गस होता है उसका टेंडन किधर जाएगा,
Now this tendon of flexor hallucis longus will go towards your great toe. The flexor hallucis longus tendon will go towards the great toe. So this is the flexor hallucis longus. Okay, we are not able to see the lumbricals because I told you that this is the section somewhere at the middle. Lumbricals dekhna hai to hame thoda aur aage ka section lena padega. Theek hai? Because yahan pe aapko single tendon dikh raha hai. Lumbricals aapko tab dikhenge jab ye tendon slips mein divide ho gaya hoga. We are actually seeing the single tendon and that is the flexor digitorum longus. Clear? So is section mein aapko first layer mein 3 muscles nazar aaye. Flexor digitorum brevis, abductor digiti minimi, abductor hallucis longus. उसके नीचे आपको flexor digitorum longus, flexor hallucis longus, which are the two long tendons, and a small intrinsic muscle, flexor digitorum accessorius. Plus anterior part में क्या दिखेंगी? Lumbricals, those are arising from the four slips of flexor digitorum longus. So this is what is about the second layer. Now you will have the third and fourth layer. ठीक है? So third and fourth layer में पहले मैं बात करूंगा आपसे fourth layer muscles की. ठीक है? अब जो fourth layer muscles हैं जो सबसे deep होंगी, ठीक है, जब आप ऐसे जा रहे हो तो fourth layer सबसे deep होंगी. तो fourth layer में हमें क्या मिलते हैं? Introsciae. What is that? Introsciae. ये introsciae दो sets में मिलते हैं. You have the plantar introsciae and you have the dorsal introsciae. Dorsal introsciae जो सबसे ऊपर होंगे, यानी dorsal surface पे होंगे. Plantar introsciae जो dorsal के नीचे होंगे. But upper limb में आपको चार dorsal and चार palmar introsciae मिलते हैं. यहाँ तीन plantar और चार dorsal introsciae मिलते हैं. तो total कितने मिलते हैं यहाँ पे? सात. अपर लिम में होते हैं इंट्रोशिया 8, यहां पे होते हैं 7. अब ये होंगे कैसे? तो यहां पे हम ड्रॉ करते हैं इन इंट्रोशिया को. सो दिस इज योर फर्स्ट इंट्रोशिया. ठीक है, ये इंट्रोशिया क्या है? डॉर्सल इंट्रोशिया. ठीक है, ये दूसरा. सो यू विल हैव इन दिस वे द फोर इंट्रोशिया. दीज ऑल फोर are arising from the adjacent side of metatarsals. Adjacent side of metatarsals. So what these are? These are your dorsal introsciae. और ये dorsal introsciae कितने हैं? 4. Clear? So these are the dorsal introsciae. हमने अभी बोला plantar introsciae कितने होते हैं? 3. So plantar introsciae are 3 in number. So this is 1. Clear? This is 2 and 3. ये जो plantar introsciae होते हैं, ये unipinnate हैं and they are arising from the medial side of 3rd, 4th and 5th metatarsal. ठीक है, यहाँ पे देखिए आपको एक चीज याद रखनी है कि जब भी हम pad और dab की बात करते हैं, है ना? मतलब क्या हुआ? Plantar क्या है? Adductor. Dorsal क्या है? Abductor. लेकिन यहां पे in case of the foot the line is passing through the second metatarsal. Second metatarsal जो है it is working as a axis. So according to the second, अगर आपका toes बाहर जा रहा है, if your toes is going like this, ठीक है, there is a fanning out, then what is doing? You are doing the abduction. ठीक है, so abduction करने के लिए आपके पास क्या है? Dorsal introsciae. So dorsal introsciae are abductor and plantar introsciae are adductor. ठीक है, so ये कितने हैं? Plantar introsciae 3 हैं. 1, 2, 3. And dorsal कितने हैं? 1, 2, 3, 4. Clear? So whenever you are seeing the fourth layer, in the fourth layer you are basically dealing with the 7 muscles. Those are known as introsciae. And how many introsciae are there? 4 dorsal and 3 plantar. What is the action? Plantar introsciae are PAD, pad, adductor. Dorsal are dab, abductor. Plus, but obviously they are also causes flexion of metatarsophalangeal joint and extension of interphalangeal joint along with the lumbricals. ठीक है, so this is the important thing कि यहाँ पे axis कहाँ से pass हो रहा है? Second metatarsal से. So second metatarsal से अगर आप fanning out कर रहे हो तो abduction है,
पास आ रहे हो तो अडक्शन है। और ये जो सेकंड आपका टो है, इसका ये मूवमेंट भी अबडक्शन है और ये मूवमेंट भी अबडक्शन है, ठीक है। सो इसके लिए दोनों साइड में आपके पास डॉर्सल इंट्रोशिया है, ये वाला इंट्रोशिया इसको इधर पकड़ के खींचेगा और ये वाला इंट्रोशिया इसको इधर पकड़ के खींचेगा, ठीक है। सो दोनों ही मूवमेंट इसके क्या कहलाए, अबडक्शन। सो इसके पास अडक्टर नहीं होता है, ठीक है। ये इसका अडक्टर है, ये इसका अडक्टर है और ये इसका अडक्टर, क्लियर। इन दोनों के पास अपने अपने अबडक्टर अलग अलग से हैं, अबडक्टर हेल्यूसिस एंड अबडक्टर डिजिटी मिनिमी। सो दिस इज मेनली द कंटेंट्स ऑफ फोर्थ लेयर। फोर्थ लेयर में आपको दो और एक्सट्रेंसिक टेंडन्स मिलते हैं, वन इज द लॉन्ग टेंडन ऑफ पेरोनियस लॉन्गस एंड टीबियलिस पोस्टीरियर, ठीक है। अब यहां पे पेरोनियस लॉन्गस से रिलेटेड एक सवाल है, क्या कि पेरोनियस लॉन्गस जब फुट के अंदर एंटर होगा सोल ऑफ फुट में, तो वो किस साइड से एंटर होता है? पेरोनियस लॉन्गस इज ए मसल इन द लैटरल कंपार्टमेंट ऑफ द लेग, ठीक है। सो ये जो आपका लैटरल कंपार्टमेंट है, अगर आप यहां पे फुट बना रहे हो तो जो लैटरल कंपार्टमेंट है, ये ग्रेट टो है, ये लिटिल टो है, तो आपका ये टेंडन लैटरल साइड से एंटर होगा, ठीक है। लैटरल साइड से एंटर होने के बाद ये जो टेंडन है, ये यहां पे एक बोन है, इस बोन के प्लांटर सरफेस पे ग्रूव करता है एंड दिस बोन इज क्यूबॉइड। व्हाट इज दैट क्यूबॉइड? तो यहां पे जो क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है कि व्हेन द पेरोनियस लॉन्गस टेंडन एंटर्स इन द सोल, इट ग्रूव्स इनटू विच बोन? आंसर इज क्यूबॉइड, ठीक है। या इट इज ए वाइस वर्सा क्वेश्चन, दैट द ग्रूव फॉर क्यूबॉइड इज फॉर विच टेंडन? आंसर इज पेरोनियस लॉन्गस। और ये जो टेंडन है, ये अक्रॉस ऐसे जाता है, अक्रॉस द होल पार्ट ऑफ द सोल, और ये यहां जाके इंसर्ट किसमें हो गया? फर्स्ट मेटा टार्सल। किसमें इंसर्ट हो गया? फर्स्ट मेटा टार्सल के बेस पे, इट इंसर्ट इनटू द बेस ऑफ फर्स्ट मेटा टार्सल। सो ये फर्स्ट मेटा टार्सल है, उस फर्स्ट मेटाटार्सल के बेस पे जाके इंसर्ट हो जाता है ये टेंडन, ठीक है। तो इसको अगर हमें देखना है, अगर मुझे यहां पे इसको देखना है, तो मुझे सोल से बहुत डीप जाना पड़ेगा। मुझे क्या क्या डिसेक्ट करना पड़ेगा? ये स्किन हटाना पड़ेगा, एपोन्यूरोसिस, फ्लेक्सर डिजिटोरम ब्रेविस, फ्लेक्सर असोसेरियस विद द लॉन्ग टेंडन ऑफ फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस। ये दो लेयर जब मैं हटाऊंगा, फिर इसके नीचे मुझे यहां से ऐसे क्रॉस करता हुआ टेंडन दिखेगा, ठीक है। और ये टेंडन अल्टीमेटली किस बोन के पार्ट से, पॉइंट से स्टार्ट हुआ? क्यूबॉइड बोन से होता हुआ कहां गया? फर्स्ट मेटा टार्सल की तरफ, ठीक है। सो ये पूरा सोल को अक्रॉस क्रॉस करता है, ठीक है। सो अक्रॉस द सोल ये जाता है। सो दिस इज द इंपॉर्टेंट थिंग विच यू हैव टू कीप इन माइंड अबाउट द पेरोनियस लॉन्गस, ठीक है। सो दिस इज द फोर्थ लेयर। नाउ विल कम टू द थर्ड लेयर। सो थर्ड लेयर जो होती है, इस थर्ड लेयर में जो सबसे इंपॉर्टेंट मसल है थर्ड लेयर में, दैट इज योर अडक्टर, अडक्टर हेल्यूसिस। यू विल हैव द मसल इन द फोर्थ लेयर इज अडक्टर हेल्यूसिस। सो अडक्टर हेल्यूसिस यहां पे होती है, ठीक है। सो दिस इज योर अडक्टर हेल्यूसिस, क्लियर। और ये जो मैंने बनाया, ये है आपका वो वाला पार्ट जो मेटाटार्सल से अराइज होता है, ठीक है। सो दिस इज योर अडक्टर हेल्यूसिस, प्लस यू विल हैव द टू फ्लेक्सर्स। वी हैव द फ्लेक्सर्स एंड दीज फ्लेक्सर्स आर फॉर दोज टर्मिनल टोज। सो व्हाट आर दीज? दिस इज योर फ्लेक्सर हेल्यूसिस, फ्लेक्सर हेल्यूसिस ब्रेविस। So here is the flexor hallucis brevis. This is the flexor hallucis brevis. ठीक है, and then you will have the flexor digiti minimi. So this is the flexor digiti minimi. Clear? So, in nutshell, हमने क्या देखा कि यहां पे कितनी लेयर होती हैं? चार लेयर होती हैं, ठीक है। फिर से आप देखिए, फर्स्ट लेयर
Now first layer में muscle है flexor digitorum brevis, which is overlapped by the center part of the plantar aponeurosis. Then you will have abductor hallucis and on the lateral side abductor digiti minimi. So these are the three muscles in the first layer. Now when you will see the second layer is having the muscle deep to this flexor digitorum brevis is the long tendon of flexor digitorum longus. और इस flexor digitorum longus के lateral side में muscle attached होती है, that is flexor digitorum accessorius और quadratus plantae. And along with that, in the same plane you will have the long tendon and that is the flexor hallucis longus. Clear? ये जो flexor digitorum longus है, ये आगे जाके चार slips में divide होगा and you will have the four lumbricals. Deep to that, you will have the muscle is known as अडक्टर हेल्यूसिस. तो ये वाला जो मसल है, इस मसल का नाम क्या है? अडक्टर हेल्यूसिस. क्लियर? दिस इज अडक्टर हेल्यूसिस. और इस अडक्टर हेल्यूसिस के प्लेन में यहां पे मिलती है फ्लेक्सर हेल्यूसिस ब्रेविस एंड फ्लेक्सर डिजिटी मिनिमी. ठीक है, इससे डीप जाओगे तो आपकी बोन्स आ गई. Now you are dealing with the metatarsals. So metatarsals के बीच की जो gap है, that is introcious gap, उसमें मिलते हैं introcii. Now there are 7 introcii in the sole. There are 4 dorsal introcii and the 3 plantar introcii. ठीक है? So in this way we are having the muscles in the sole of foot. ठीक है? अब ये जो आपका plantar aponeurosis है, now this plantar aponeurosis will show the septas. ये जो muscle layers हैं, these muscle layers are divided by the help of the septas. तो ये septa कैसे arise होता है? तो if you will see here, कि ये septa देता है medial and lateral intermuscular septa. So ये जो आपका extension है, ये क्या है? Lateral intermuscular septa. ये क्या है? मीडियल इंटरमस्कुलर सेप्टा. और ये क्या है? आपका एपोन्यूरोसिस. ठीक है, इसके अलावा दूसरी चीज क्या होती है कि ये जो सेप्टास होते हैं, ये सेप्टास ट्रांसवर्स सेप्टास भी देते हैं. ये क्या देते हैं? ट्रांसवर्स सेप्टा. तो ये ट्रांसवर्स सेप्टा किस तरह से बनता है कि यहां पे दिस इज योर फर्स्ट ट्रांसवर्स सेप्टा. ठीक है, यू कैन सी हियर. Apart from that, you will have the septa which is between the layers here. Clear? So, ये जो lateral septum था, इस lateral septum ने दिए ये transverse septas. ठीक है? Plus क्या हो रहा है कि ये जो septum है, ये transverse septa इस तरह से इस medial side of intermuscular septa के साथ merge हो गया. Clear? तो यहाँ पे आपने क्या देखा कि flexor digitorum brevis के दोनों एंड पे plantar aponeurosis दो septas देता है. This is medial septum, this is lateral septum. ये lateral septum क्या देता है? Transverse septas देता है. ये transverse septas इन muscles को different compartments में और you can say in different layers में divide करते हैं. ठीक है, साथ में ये जो septums होते हैं, ये septums adjacent bone के साथ merge हो जाते हैं इस तरह से. ठीक है, so ये क्या कहलाता है? इसका lateral extension और you can say lateral thin part of the aponeurosis. clear? और ये इस तरह से इस lateral compartment को cover कर रहा है. ठीक है, जैसे हम hand में देखते हैं thinar और hypothinar. ठीक है, thinar and hypothinar group. इसी तरह से यहाँ पे ये जो digiti minimi and hallucis muscles हैं, they are actually short muscles which are representing the thinar hypothinar of your पाम. ठीक है, यहां पे एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जो ये क्वाड्रेटस प्लेंटी है या फ्लेक्सर डिजिटोरम एसोसोरियस है, ये मसल जो सोल में होती है, इसका हैंड में कोई होमोलोगस मसल नहीं है. ठीक है, कई बार ये सवाल आपसे पूछा जाता है कि इनमें से कौन सी मसल का हैंड में होमोलोगस या उसका जो है रिप्लेसमेंट क्या है यहाँ पे. सो यहाँ पे इस मसल से रिलेटेड कोई कंपोनेंट हमें नहीं मिलता है, ये चीज आपको याद रखनी है. ठीक है, सो ये हो गया आपका लैटरल साइड. सो लैटरल सेप्टा था, है ना, इसने आपकी जो डिजिटी मिनिमीज मसल है उनको कवर किया और इट विल मर्ज विद द पेरिओस्टियम ऑफ योर
लिटिल टो प्लस इट विल गिव द ट्रांसवर्स सेप्टास, और ये जो आपका मीडियल इंटरमस्कुलर सेप्टम है, ये मीडियल इंटरमस्कुलर सेप्टम दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। कितने पार्ट में डिवाइड हो जाता है? दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। और ये जो मसल है, ये इस तरह से ये सेप्टा भी जाके किधर मर्ज हो गया? विद द पेरिओस्टियम ऑफ योर फर्स्ट मेटाटार्सल, इट विल मर्ज विद द पेरिओस्टियम ऑफ द मेटाटार्सल ऑफ योर ग्रेट टो और योर फर्स्ट मेटाटार्सल, प्लस इट ऑल्सो गिव द एक्सटेंशन लाइक दिस। क्लियर? सो यू कैन सी दैट इन दिस वे वी आर एबल टू अप्रिशिएट योर डिवीजन ऑफ द सेप्टास। क्लियर? तो यहां पर आप इस पूरे डायग्राम में प्लीज कीप दिस थिंग इन माइंड कि ये मैंने क्या बनाया है। दिस इज द ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ योर फुट। इस ट्रांसवर सेक्शन में हम स्टार्ट कर रहे हैं सोल से, और यहां पे ये जो मेटाटार्सल्स हैं इनके ऊपर यहां पे क्या हो जाएंगी आपकी मसल्स, जो कि डॉर्सल साइड है ना। यहां पे यू हैव द एक्सटेंसर्स, एक्सटेंसर्स डिजिटोरम ब्रेविस समथिंग लाइक दिस। सो यू हैव द मसल्स ऑन द डॉर्सल सरफेस। नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट द सोल। सो सोल स्टार्ट फ्रॉम हेयर एंड इट विल एंड टिल द एपोन्यूरोसिस। सो यहां से जब हम नीचे से ऊपर जाते हैं तो हमारे को चार लेयर्स मिलती हैं, ठीक है। सो दिस इज व्हाट इज अबाउट द ओरिएंटेशन ऑफ द लेयर्स इन द सोल। नाउ विल सी द न्यूरोवेस्कुलर बंडल। देखिए जो न्यूरोवेस्कुलर बंडल है, इस न्यूरोवेस्कुलर बंडल में आपको दो नाम याद रखने हैं। कितने नाम? दो। पहला मीडियल प्लांटर नर्व एंड दूसरा लैटरल प्लांटर नर्व। Now, ये जो लैटरल प्लांटर नर्व है, ये लैटरल प्लांटर नर्व सप्लाई करती है 14 मसल्स ऑफ योर सोल। कितनी? 14 मसल्स। और जो मीडियल प्लांटर नर्व है, ये मीडियल प्लांटर नर्व सप्लाई करती है 4 मसल्स ऑफ द सोल, ठीक है। सो यहां पे जब आप इनको पढ़ रहे हो तो आपको सिर्फ मीडियल प्लांटर नर्व से सप्लाई होने वाली 4 मसल्स का नाम याद रखना है। मीडियल प्लांटर नर्व से कितनी मसल्स को याद रखना है? 4 मसल्स को। व्हाट आर द नेम ऑफ द 4 मसल्स सप्लाइड बाय मीडियल प्लांटर नर्व? तो मीडियल किधर है? ये वाला साइड मीडियल है। तो मीडियल से 4 कौन कौन सी मसल्स हैं? सो पहली अबडक्टर हेल्यूसिस, दूसरी मसल है फ्लेक्सर हेल्यूसिस ब्रेविस, फ्लेक्सर हेल्यूसिस ब्रेविस, ठीक है। तो उधर की तरफ यानी जो हम मीडियल साइड की बात कर रहे हैं, मीडियल प्लांटर नर्व, तो दो मसल्स तो यहां पे दिख रही हैं आपको, अबडक्टर हेल्यूसिस, सेकंड इज फ्लेक्सर हेल्यूसिस ब्रेविस। नाउ द थर्ड मसल इज फ्लेक्सर डिजिटोरम ब्रेविस। व्हाट इज दैट? फ्लेक्सर डिजिटोरम ब्रेविस। एंड फोर्थ मसल जो हमें इस डायग्राम में नहीं दिख रहा है, दैट विल बी द फर्स्ट लम्ब्राइकल। यहां पे तो आप इंट्रोशय देख रहे हो, लम्ब्राइकल हमें तब मिलेगा जब ये फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस किस तरह से डिवाइड हो जाएगा, इस चार टेंडन्स में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो जो आपका फर्स्ट लम्ब्राइकल है, नाउ दैट फर्स्ट लम्ब्राइकल इज सप्लाइड बाय द मीडियल प्लांटर नर्व, ठीक है। सो मीडियल प्लांटर नर्व कौन कौन सी चार मसल को सप्लाई कर रहा है? फर्स्ट लम्ब्राइकल, फ्लेक्सर हेल्यूसिस, अबडक्टर हेल्यूसिस एंड फ्लेक्सर डिजिटोरम ब्रेविस। रिमेनिंग जो 14 मसल्स है, 14 में से 7 तो क्या हो गए आपके इंट्रोशिया, ठीक है, 7 तो क्या हो गए आपके इंट्रोशिया, प्लस यू विल हैव द बोथ डिजिटी मिनिमी, फ्लेक्सर डिजिटी एंड अबडक्टर डिजिटी मिनिमी, प्लस यू विल हैव द फ्लेक्सर डिजिटोरम असेसोरियस, प्लस यू विल हैव द रिमेनिंग 3 लम्ब्राइकल्स, प्लस यू विल हैव अबडक्टर हेल्यूसिस। So these are the 14 muscles which are supplied by the lateral plantar nerve. So अगर आप supply की form में देख रहे हो तो lateral plantar nerve upper limb के ulnar nerve को represent करता है। In the if you see the pattern of the nerve supply, that's why we are saying according to the pattern of nerve supply, lateral plantar nerve correspond to the ulnar nerve. Clear? And it supply the 14 muscles. ठीक है? So this is what is about the नर्व सप्लाई ऑफ दीज मसल्स, ठीक है। दूसरी चीज यहां पे आपको ये याद रखनी है कि जब भी हम ब्लड वेसल्स की बात करते हैं, सो यहां पे आपको दो ब्लड वेसल्स मिलती हैं। वन इज नोन एज लैटरल एंड अनदर इज द मीडियल प्लांटर आर्टरी, मीडियल प्लांटर एंड लैटरल प्लांटर आर्टरी।
ठीक है, ये दोनों आर्टरी पोस्टीरियर टीबियल आर्टरी की ब्रांच है। किसकी? पोस्टीरियर टीबियल आर्टरी की। और मैंने अभी आपको एक चीज बताई कि जब भी हम सोल में कोई भी स्ट्रक्चर की एंट्री या एग्जिट देखते हैं तो हमें एक चीज का याद रख ध्यान रखना है कि मीडियली जो हमारा मीडियल मैल्यूलस होता है, दिस इज योर ग्रेट टो, दिस इज योर लिटिल टो, तो जो आपका मीडियल मैल्यूलस के नीचे आपका फ्लेक्सर रेटिनोकुलम होता है, वहां से सारे स्ट्रक्चर्स आपके सोल में एंटर होते हैं। तो जैसे ये आपकी पोस्टीरियर टीबियल आर्टरी यहाँ आती है तो डीप टू दिस फ्लेक्सर रेटिनोकुलम जैसे ये सोल में एंटर करेगी, इट विल डिवाइड इनटू द टू ब्रांचेस लाइक दिस। ये जो ब्रांच मीडियल बॉर्डर पे रन कर रही है, दिस इज नोन एज मीडियल प्लांटर आर्टरी। और जो ब्रांच लेटरली जाती है फिफ्थ मेटाटार्सल की तरफ जाके फिर टर्न मार रही है, दिस इज योर लेटरल प्लांटर आर्टरी। ठीक है, इन दिस वे यू हैव सीन दैट देर आर टू आर्टरीज, मीडियल प्लांटर आर्टरी एंड लेटरल प्लांटर आर्टरी, एंड यू हैव द टू सेट्स ऑफ द नर्व, मीडियल प्लांटर नर्व एंड लेटरल प्लांटर नर्व। क्लियर? सो ये जो मीडियल प्लांटर आर्टरी होती है इट इज ए स्मॉलर ब्रांच एंड लेटरल प्लांटर आर्टरी इज ए बिगर ब्रांच। इन दिस वे द मीडियल प्लांटर नर्व इज अगेन ए स्मॉल नर्व इन टर्म ऑफ द नंबर ऑफ मसल सप्लाइड एंड द लेटरल प्लांटर नर्व इज ए मोर प्रोमिनेंट नर्व ऑफ द सोल। ये लेटरल प्लांटर नर्व दो पार्ट में डिवाइड होती है, इसका हम देखते हैं कि सुपरफिशियल ब्रांच एंड डीप ब्रांच। ठीक है, तो ये जो डीप ब्रांच है ये मीडियल प्लांटर नर्व की ब्रांच नहीं होती है। ये चीज आपको यहां पे सोल में याद रखनी है कि ये जितने भी स्ट्रक्चर आप नर्व सप्लाई में पढ़ते हो, फॉर एग्जाम्पल इफ आई एम टॉकिंग अबाउट दीज इंट्रोशिया, सो ये इंट्रोशिया अगर मुझे सप्लाई करने हैं तो लेटरल प्लांटर नर्व को मुझे यहां पे जब मैं पढ़ूंगा तो आई एम टॉकिंग अबाउट द डीप ब्रांच, और जब मैं फर्स्ट और सेकंड लेयर के बीच में पढ़ रहा हूं, व्हेन आई एम रीडिंग इन दिस प्लेन, देन आई एम टॉकिंग अबाउट द ट्रंक ऑफ योर लेटरल प्लांटर नर्व। सो लेटरल प्लांटर नर्व यहां पे तो क्या है, ट्रंक से सप्लाई करता है। ठीक है, और जब वो थर्ड और फोर्थ लेयर के बीच में पहुंचा तो हम फिर किस क्या पढ़ते हैं, लेटरल प्लांटर नर्व की डीप ब्रांचेस पढ़ते हैं। ठीक है, सो ये जब भी आप इंट्रोशिया देखते हो तो इट इज ऑलवेज रिटन दैट द इंट्रोशिया सप्लाइड बाय द डीप ब्रांच ऑफ लेटरल प्लांटर नर्व। ठीक है, सो यहां पे आपको इतना कॉन्सेप्ट रखना है कि अगर आप सिक्स लेयर्स काउंट कर रहे हो तो फर्स्ट लेयर में मसल है, सेकंड में न्यूरोवैस्कुलर बंडल है, थर्ड में फिर मसल है, ठीक है, और थर्ड और फोर्थ लेयर के बीच में वापस से क्या है, फिर से न्यूरोवैस्कुलर बंडल है। सो यहां पे बिटवीन द फर्स्ट एंड सेकंड एंड बिटवीन द थर्ड एंड फोर्थ यू आर हैविंग द प्लेन फॉर न्यूरोवैस्कुलर बंडल। ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट द अरेंजमेंट ऑफ द लेयर्स। ठीक है, सो जब भी आप सोल पढ़ते हो यू शुड नो अबाउट द स्किन, you should know about the aponeurosis and you should know about the four layers, the name of the muscles and where you will find the neurovascular bundle. So I hope you like this video. Thank you.